हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल पंकज एसएम सीआरपीएफ। अबाउट टाइपिंग सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का टाइपिंग टेस्ट कैसे होता है, कैसे वो लेता है, क्या क्या करना होता है, क्या ज़रूरी है तैयारी करने के लिए, ये सारे डाउट्स क्लियर करने के लिए मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ। इसमें 6 पॉइंट आप देख रहे हैं। नंबर 1 पॉइंट है सीआरपीएफ टाइपिंग कैसे लेता है। सीआरपीएफ आपको कॉल लेटर जारी करेगा और जिस दिन आप जाएंगे तो आपको लाइन में बिठा करके 15 लोगों का एक एक करके रोल नंबर वाइज बैच बनाएगा। बैच बनाने के बाद बैच वाइज ही आपको कंप्यूटर हॉल में ले जाया जाएगा, जहाँ पर 15 सिस्टम रखे होंगे और एक एक सिस्टम पे आपको बिठा देंगे। आप अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर देख पाएंगे कि वहाँ एक वॉच होगा जिसमें टाइमिंग चलता है। 10 मिनट का टाइम उसमें फिक्स रहता है। जब आपका टाइपिंग स्टार्ट होगा तो वो 10 मिनट घटने लग जाते हैं। वहाँ बैठने के बाद आपको कंटेंट प्रोवाइड कराया जाएगा। तो नंबर 2 पॉइंट है कंटेंट कैसा मिलता है। तो कंटेंट आपको पैराग्राफ मिलेंगे 3 से 4। इन पैराग्राफ में सिंबल भी होंगे, गिनती भी होगी 1 से लेके 0 तक, ईयर वाइज कोमा वगैरह सब कीज़ आपकी कीबोर्ड की यूज़ होंगी। कीबोर्ड आपका ज़्यादातर आपको मैंने एक वीडियो के माध्यम से आपको बताया भी है कि जेब्रोनिक के कीबोर्ड से ही अधिकतर टाइपिंग सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जाती है। बैक स्पेस होता नहीं है। नंबर 3 पॉइंट कि कितनी गलतियां माफ़ होती हैं या कितनी गलतियां करनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, कंटेंट के बारे में एक चीज़ और है कि कंटेंट में आपको 750 वर्ड के आसपास प्रोवाइड कराया जाता है। 750 वर्ड में 350 वर्ड पर एक लाइन लगी रहती है ताकि आपको पता रहे कि 350 वर्ड कहाँ तक है। उससे याद रहता है आपको कि आपको यहाँ तक टाइप करना होता है। तो ज़्यादातर क्या होगा, पैराग्राफ में दूसरे पेज के आधे पेज तक यानी 1.5 पेज जो होगा वहाँ तक 350 वर्ड ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाते हैं। तो ये ध्यान रखने वाली बात है। तो अब आते कितनी गलतियाँ माफ़ होती हैं। तो दोस्तों बैक स्पेस यूज़ होता नहीं है, 5% गलतियाँ माफ़ होती हैं। मान लीजिए 35 वर्ड पर मिनट की आपकी स्पीड है तो आपके 17 से 18 वर्ड आपके माफ़ हो जाएंगे और आपकी 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड मानी जाएगी। जितने वर्ड पर मिनट की स्पीड आप गेन करेंगे वहाँ पे उसी हिसाब से 5% आपकी गलतियाँ माफ़ होंगी। यदि आप 400 वर्ड टाइप करते हैं तो आपकी 20 गलतियाँ भी माफ़ हो जाएंगी। ठीक है दोस्तों, बैक स्पेस में यूज़ होता नहीं है। कौन सा कीबोर्ड मैंने आपको बता दिया है कि जेब्रोनिक का कीबोर्ड मिलता है इसमें। और नर्वसनेस को कैसे दूर करेंगे हम वहाँ पर। तो नर्वसनेस को दूर करने का एक ही तरीका है, प्रैक्टिस। प्रैक्टिस यदि आपकी अच्छी होगी तो वहाँ पर आप जो भी नर्वसनेस फील करेंगे वो दूर हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, नर्वसनेस सभी को होती है। वहाँ पे हाथ भी कांपने लग जाते हैं काफ़ी लोगों के। ये सब तभी होता है जब आपको स्पीड तो अच्छी आती हो लेकिन आपने प्रैक्टिस अच्छी ना की हो, तो वहाँ पर आप नर्वस हो सकते हैं। इसलिए मेरा आपको सलाह है कि आप एग्ज़ाम से पहले वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें और कॉन्फिडेंशियल हो जाएं अपनी टाइपिंग को लेकर, ताकि वहाँ पर आप एकदम अच्छा फील करें। और साथ ही एक सलाह और भी है, टिप्स मैं आपको दूंगा कि आप 35 वर्ड पर मिनट के हिसाब से टाइपिंग ना करें। आप अपनी 45 वर्ड पर मिनट के हिसाब से टाइपिंग करें। जो दोस्तों नए हैं, जो कि टाइपिंग अभी सीखना चाह रहे हैं, सीखना शुरू किया है, तो उनके लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ है। टाइपिंग मास्टर एक सॉफ्टवेयर मैंने बताया है। आप उस टाइपिंग सॉफ्टवेयर पे जा कर के 1 महीने में अपनी टाइपिंग को 35 वर्ड पर मिनट लेके आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों वो मैंने सीखने के लिए आपको बताया था। तो यहाँ पर आपको सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, जो कि हार्ड टाइपिंग टेस्ट माना जाता है ऑल इंडिया, को पास करने के लिए आपकी स्पीड घर पर 45 वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए, ताकि आप वहाँ पर नर्वसनेस होने की वजह से या किसी और रीज़न से कीबोर्ड पे अपनी फिंगर्स सही से सेट ना होने की वजह से आप फेल ना हो जाएं। इसीलिए आपको 45 वर्ड पर मिनट की स्पीड पहले लेके आनी चाहिए। कीबोर्ड पे आपको अच्छा फ्रेंडली होना चाहिए, स्क्रीन फ्रेंडली होना चाहिए। ये सब कैसे होगा, ये ऐसे होगा कि आपकी जो कंप्यूटर स्क्रीन है, जब आप घर पे टाइपिंग करते हैं तो आपकी आंखों के ठीक सामने हो, ना कि नीचे हो, ना ज़्यादा हो, ताकि गर्दन में आपकी पेन ना हो। ये आपको ध्यान रखना है।
रिस्ट आपकी ज़्यादा घूमी हुई ना हो, कोहनियाँ आपकी ज़्यादा फैली ना हो, टच हो बॉडी से, आपके फुट फ्लैट होने चाहिए। ये बेसिक चीज़ें हैं आपको टाइपिंग सीखने के लिए। और एक इम्पोर्टेंट चीज़ कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो किसी सॉफ्टवेयर पे तो होगा नहीं जो टाइपिंग का होगा। तो जो सॉफ्टवेयर सीआरपीएफ टाइपिंग के लिए लेती है तो वो होता है कि आप घर पे एमएस वर्ड या नोटपैड पे टाइपिंग करें, वो ठीक उसी तरह का आपको वहाँ पे मिलेगा। तो नोटपैड या एमएस वर्ड पे आप टाइपिंग कैसे करेंगे, ये एक और पॉइंट बन जाता है। आप इंग्लिश के न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे या बुक्स पढ़ते होंगे इंग्लिश की, कोई पैसेज वगैरह होगा आपके पास, कोई भी हो कैसा भी हो आपको लेना है, उसको टाइप करते हुए जाना है। लेकिन ये आप तभी करेंगे जब आप टाइपिंग मास्टर कंप्लीट कर चुके होंगे, वो कोर्स आप कंप्लीट कर चुके होंगे और आपकी स्पीड 35 वर्ड पर मिनट आ चुकी होगी। उसके बाद आप शुरू कीजिए एमएस वर्ड और नोटपैड पे। ये आपको बिल्कुल एकदम सीक्रेट में आपको बता रहा हूँ आपको। आप ऐसा करेंगे तो निश्चित तौर पर आपकी टाइपिंग में पास होने से आपको कोई नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं रोक सकता। कंटिन्यू आपको तैयारी करनी है। हालांकि मैंने 6 से 7-8 घंटे टाइपिंग किया करता था, लेकिन अभी टाइपिंग टेस्ट आपका नज़दीक है नहीं, तो इसलिए आप मिनिमम 2 घंटे टाइपिंग करें डेली यदि आप बिगिनर्स हैं। यदि आप पे आती है टाइपिंग तब भी आप 1 से 2 घंटा टाइपिंग ज़रूर करें। जब फॉर्म अप्लाई किया जाएगा उसके बाद आप अपनी स्पीड को बढ़ाएंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि 7 से 8 घंटा आप स्टडी आप करेंगे 2 महीने 3 महीने पहले से। जब आपका एग्ज़ाम आएगा तो आप निश्चित तौर पर सफल होंगे। कोई क्वेश्चन छूट गया होगा तो आप मुझे कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपका कमेंट में जवाब दूंगा। और चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।